कभी कभी अचानक से हमें हिचकी आती है और हम सोचते हैं कि कौन याद कर रहा है, लेकिन असली रीजन कुछ और ही है। तो दरअसल हिचकी आती है जब हमारा डायफ्राम मसल जो पेट और लंग्स के बीच में होता है वो अचानक से कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। ये अक्सर तब होता है जब हम जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं या ज्यादा स्पाइसी या ठंडा पी लेते हैं। इस सडन जर्क की वजह से आवाज निकलती है। और हाँ, हिचकी का याद करने वाला लॉजिक सिर्फ एक ओल्ड बिलीव है, वरना साइंस में इसका कोई प्रूफ नहीं है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात, अगर हिचकी नहीं रुक रही तो एक काम करो, पानी पी लो या सांस अंदर लेकर कुछ देर तक रोक लो, डायफ्राम रिलैक्स हो जाएगा।